हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद कुंदन। और आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ मटन पाए की बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी। दोस्तों, सर्दियों में मटन के पाए बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट हैं, जैसे कि एक जिसके भी जोड़ों में दर्द होता है वो बहुत जल्दी इसे ठीक कर हो जाते हैं। डॉक्टर भी खाने की इसको सलाह देते हैं और इसको खरोड़े भी बोलते हैं हम। खरोड़े का सूप आपने सुना होगा। तो दोस्तों, रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। हमने बहुत ही कुछ उसमें ट्विस्ट डाला है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले लिया है मैंने 1 चम्मच अदरक का पेस्ट और 4 मटन पाए। इसको मैंने अच्छे से साफ कर लिया, आप देख सकते हो। अब लिया मैंने 2 साबुत लहसुन, 2 टमाटर कटे हुए, 8 लहसुन के टुकड़े, 4 से 5 प्याज कटी हुई और हरी मिर्च 5। अब हम 100 ग्राम दही में मिक्स मसाला डालेंगे 2 चम्मच और इसको अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, मैं फिर से बताना चाहूँगा, मेरे मिक्स मसाले में सारा कुछ पहले से इंक्लूड होता है, जैसे गरम मसाला, धनिया, ये सारी चीज़ें पहले से ही होती हैं। अब मैंने कुकर में डाला है 50 ग्राम सरसों का तेल। उसमें मैंने डाला है लहसुन, साबुत लहसुन, प्याज, 3 हरी मिर्च, 2 बाद में डालेंगे दोस्तों, और इसको अच्छे से मिलाएंगे। 2 मिनट आपको प्याज को पकाना है, बहुत ज्यादा ब्राउन भी नहीं करना है, थोड़ा बहुत करना है बस। तो आप देख सकते हो दोस्तों, हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है। हल्की करनी है आपको, बहुत ज्यादा नहीं करनी है। आप देख सकते हो 30 to 40% करनी है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे मटन पाए। अब इसको दोस्तों कम से कम 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से प्याज के साथ भूनना है, ताकि जो भी इसकी हल्की फुल्की स्मेल होती है वो हट जाए। अगर दोस्तों आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अच्छे से मैंने मटन पाए भून लिए हैं, आप देख सकते हो। प्याज काफी हद तक गल गई है, सारा मिल गया। इतनी सारी प्याज डाली थी, आप देख सकते हो कहाँ चली गई, पता भी नहीं लग रहा है, बहुत थोड़ी दिख रही है। अब हम डालेंगे 2 चम्मच नमक और आधी चम्मच हल्दी और इसको मिला लेंगे। अब डालेंगे पानी, 1.5 से 2 गिलास पानी का यूज करें दोस्तों। आपके मटन पाए हल्के से डूब जाने चाहिए बस। तो बस दोस्तों, इतना सही काम करना है आपको। आप कुकर का ढक्कन बंद करके इसमें हमें 5 सीटियां लगानी है मीडियम फ्लेम पे। तो चलिए कुकर का ढक्कन बंद कर लेते हैं और 5 सीटियों के लिए छोड़ देंगे इसे। एंड गैस का फ्लेम दोस्तों मीडियम ही रखना है आपको। तो 5 सीटियां लग चुकी है दोस्तों। 5 सीटियों बाद आपको कुछ ये देखने को मिलेगा। ये देखो दोस्तों, अभी इसमें कोई मसाले नहीं पड़े, ये प्लेन है बिल्कुल। आप चाहो तो ऐसे भी इसको पी सकते हो, अच्छा लगता है, बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। बट दोस्तों, अभी हमने ट्विस्ट डालना है, इसकी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बनानी है। ये बिल्कुल सिंपल है, आप चाहो तो ऐसे भी खा सकते हो इसे। इसमें कोई तामझाम नहीं डाला हुआ, बिल्कुल सिंपल, जिसे सूप कहते हैं। अब मैंने पतीले में डाला है 100 ग्राम सरसों का तेल। उसमें ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि तेजपत्ता 4, जीरा 1 चम्मच, 1 लाल मिर्च को तोड़ के डाला है। उसके बाद ऐड करेंगे हरी मिर्ची और टमाटर। अब इसे मिला लेंगे।
अब इसमें डालेंगे हमारा दही जिसमें हमने मसाला मिला के रखा हुआ था, और मसाले को आपको तेल और टमाटर के संग बहुत अच्छे से भूनना है। कम से कम इसको 5 से 10 मिनट आपको अच्छे से भुनाई करनी है, जब तक आपका मसाला बिल्कुल गाढ़ा ना हो जाए, जो दही डाला है बिल्कुल सूख ना जाए। और ऊपर से डालेंगे हम इसमें पानी थोड़ा सा, जो कटोरी में हमारा मसाला लगा रह गया था उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया है। इसको अच्छे से दोस्तों भुनेंगे। ये देखिए दोस्तों, तो सारा पानी सूख चुका है, आप देख सकते हो मसाला कितना गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए, लग रहा है ना जबरदस्त। इसी तरीके से आपको भून लेना है। अब इसमें हम डालेंगे मटन पाए। आप देख सकते हो डालते ही तेल ऊपर आ गया है। ये दोस्तों मसाला भुनने का कमाल है कि आपने डाला और देखो ग्रेवी ऊपर आ गई है, ऐसा लग रहा है कि पक चुका है, बट अभी पका नहीं है। आपको 5 से 10 मिनट इसे और पकाना है, तभी मसालों के फ्लेवर और अच्छे से आएंगे मटन पाए के अंदर। इसको अच्छे से मिला लेना है और बॉईल आने का वेट करेंगे। एंड दोस्तों एक और चीज़ डालेंगे हम इसमें, वो है ट्विस्ट, जो मैंने बताया था आपको, बकरे की चर्बी। दोस्तों मेरे को बहुत पसंद है, मैं तो डालता ही डालता हूँ। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट जिनको पसंद है वो ज़रूर डाल के देखना, बहुत ही टेस्टी बनती है। इससे और फ्लेवर आएंगे आपके मटन पाए में। अब डालेंगे आधी चम्मच मीट मसाला और मिला लेंगे। 5 मिनट तक अब छोड़ देंगे इसे हाई फ्लेम पे, जब तक इसमें बॉईल नहीं आ जाता अच्छे से। तो आप देख सकते हो दोस्तों हमारे पाए में बहुत अच्छा सा बॉईल आ गया है, तो ये रेडी हो चुका है। एंड दोस्तों मेरी रसोई में खुशबू ही खुशबू हो चुकी है, आपको मैं बता नहीं सकता कितना बढ़िया इसकी स्मेल आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त। तो एक बार मेरे कहने पे आप इसे बना के ज़रूर देखना, आपको मज़ा आ जाएगा। और सर्दियों में तो दोस्तों आप कमाल हो जाएगा, कमाल। आप ज़रूर बनाना इसे। ये देखिए दोस्तों फाइनल लुक, लग रहा है ना ज़बरदस्त। तो ये थी हमारी मटन पाए की रेसिपी, आई होप आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय एवरीवन।